अगर आप लोग कफ़िंग और आपके नोज़ में बहुत ही स्नीज़िंग यानी कि पूरा आपका नोज़ ब्लॉक है, तो आपके लिए ये बहुत बेस्ट मेडिसिन हो सकता है। इसका नाम है आपका कार्बोल प्लस, ठीक है। ये आपका सबसे बेस्ट मेडिसिन है। आप इसको हॉट वाटर में डाल दीजिए और इसका आप पूरा वेपराइजेशन एकदम वेपर की तरह आए और इसे एक कपड़े से लगा के आप अपने मुंह और नाक में भाप लीजिए, ताकि आपके पूरे नोज़ का ब्लॉकिंग ये सब ख़त्म कर देता है। ये आपका कार्बोल प्लस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर डाला है आपका कैम्फर और बहुत ही अच्छे अच्छे मेडिसिन है जो भी हमें दिए हैं। तो ये मुझे पड़ा था 9 रुपये पर पीस। आप बताइए आपको कितना पड़ रहा है, और ये ज़रूर ख़रीदिए और इसी से आपका नोज़ का जितना भी स्नीजिंग और ब्लॉकेज सब ख़त्म होगा।